हेलो फ्रेंड्स, अपने पास एक HP का लैपटॉप HP का प्रिंटर आया है HP LaserJet 1020। इसके अंदर क्या हो रहा है, जिससे इसको ऑन करते हैं ये गर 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 की आवाज़ आनी शुरू हो जाती है। इसके लिए क्या करेंगे, इसमें ये भी हो सकता है जैसे गियर बॉक्स में कुछ फंसा हुआ है, गियर टूट गया हो अंदर की तरफ से, यहाँ पे इसके बॉटम जैसे पेपर लिफ्ट होता है वहाँ पे कुछ अंदर फंस गया, उसकी वजह से भी ये नॉइज़ आ सकती है। तो इसके लिए क्या करेंगे हम कि इसका गियर बॉक्स ओपन करेंगे सबसे पहले, और वहाँ चेक करेंगे कोई गियर बॉक्स में कोई गियर टूटा हुआ तो नहीं है, या फिर कोई ब्रेक तो नहीं है, अंदर कुछ फंस तो नहीं रहा है। ठीक है, गियर बॉक्स को ओपन करने के लिए क्या करना है, सबसे पहले इसके कार्ट्रिज को बाहर निकालना है। कार्ट्रिज बाहर निकाल लिया अपन ने इसकी। कार्ट्रिज बाहर निकालने के बाद इसके राइट हैंड साइड से उसको ओपन करना है, या स्क्रू लगा होता है इसको खोलना है। तो इसके बाद इसका ये वाला पोर्शन इसको ओपन करना है। इसका राइट हैंड वाला पार्ट ओपन कर चुके हैं, ठीक है ना। अब इसके अंदर होगा यहाँ पे इसका ये गियर बॉक्स है, ये गियर बॉक्स है इसका। और सबसे पहले इसके एक लॉजिक कार्ड लगा हुआ होता है, इस लॉजिक कार्ड को ओपन करेंगे, खोलेंगे सबसे पहले अपन। जिसका लॉजिक कार्ड खोल दिया, 3 स्क्रू होते हैं लॉजिक कार्ड के अंदर, 3 स्क्रू को निकालना है। लॉजिक कार्ड के 3 स्क्रू खोल दिए। इसका मदरबोर्ड से होती है केबल कनेक्शन, इसको खोल दिया, और इसकी होती है ये होती है इसकी सोल्डर की केबल, इसको भी ओपन कर दिया। अब यहाँ से ओपन करना शुरू करेंगे अपन। एक स्क्रू यहाँ पर होता है इसका, दूसरा यहाँ पर, तीसरा स्क्रू इसका यहाँ पर होता है, चौथा स्क्रू यहाँ पर, और 5वां स्क्रू इसका यहाँ पर, और एक लास्ट स्क्रू बचा हुआ होता है वो जो यहाँ इसके अंदर थोड़ा डिप में लगा होता है, उसको भी खोलना है, बिना उसके नहीं खुलेगा। ये खोल दिया, धीरे से इसको गियर बॉक्स की प्लेट को हटा दिया अपन ने। अब इसमें अपन चेक करेंगे इसके अंदर कोई गियर टूटा हुआ तो नहीं है। ये वाला गियर भी प्रॉपर है इसका, ये वाला गियर जो फ्यूचर को ड्राइव देता है वो वाला गियर भी सही है। ये इसका टोनर बॉक्स वाला गियर है जो टोनर को ड्राइव देता है, और ये इसका मेन गियर है जहाँ से सारे गियर्स को ड्राइव मिलती है, मोटर गियर कह सकते हो। और ये इसका मोटर रहा, ठीक है। अभी भी नॉइज़ आ रही है, इसका मतलब इश्यू इसका इस वाले बॉक्स के अंदर नहीं है। वापस इस बॉक्स को एज इट इज पैक कर देंगे। सारे गियर प्रॉपर है इसके अंदर, एक भी गियर टूटा हुआ नहीं है, घिसा हुआ नहीं है। इसको दोबारा से इसकी प्लेट को लगाया अपन ने ध्यानपूर्वक आराम से, और इसको भी वापस इसके स्क्रू लगा देने हैं सारे। स्क्रू लगा दिया एक, ये दूसरा स्क्रू लगाना है यहाँ पर। तीसरा स्क्रू लगाया, ये वाला इसका चौथा स्क्रू है। कुल मिला के अपन ने 6 स्क्रू खोले थे, और 6 स्क्रू वापस लगाने हैं हमें। ये 5वां स्क्रू, और ये लास्ट एंड में 6 स्क्रू। ये अक्सर होता है जितने स्क्रू खोलते हैं उतने स्क्रू वापस लगते नहीं है, फिर भी कोशिश करनी है कि सारे स्क्रू दोबारा से वापस लग जाए। ये इसका लॉजिक कार्ड है, लॉजिक कार्ड को सेट किया, लॉजिक कार्ड के 3 स्क्रू खोले थे, और लॉजिक कार्ड के 3 स्क्रू दोबारा से लगा देते हैं। पहला स्क्रू, ये इसका दूसरा स्क्रू, ये इसका तीसरा स्क्रू। अभी जो केबल मदरबोर्ड से आ रही है इसको कनेक्ट करनी है, और ये केबल जो सोलर को जा रही थी जो पिकअप रोलर को गाइड करती है वो लगा दिया।
अब इसका बॉटम पिकअप असेंबली ओपन करने के लिए लेफ्ट हैंड साइड वाला भी पोर्शन खोलना है। लेफ्ट हैंड साइड वाला पोर्शन खोला, हल्का सा उसको पीछे से खोलना है। फिर यहाँ पे इसका एक लॉक लगा होता है, लॉक को भी खोलना है। एक लॉक नीचे की तरफ लगा होता है, एक लॉक नीचे की तरफ होता है। तीसरा लॉक को भी खोला और इसको बाहर निकाल दिया। अब आगे वाले फ्रंट पैनल को खोलना है। दोनों साइड में एक एक लॉक होता है, उन दोनों लॉक को खोलना है और इसको भी अपन ने अलग कर दिया। ये वाला सबसे ध्यान से खोलना है, इसमें बहुत सारी चीज़ टूटने की कंडीशन रहती है कि कुछ बोल्ट्स वगैरह टूट जाते हैं। हालांकि ये गंदा भी बहुत हो रहा है अंदर से, इसको भी हम ब्लोअर लगा के साफ करेंगे। और पिछली तरफ एक प्लेट लगी होती है, प्लेट का स्क्रू, एक प्लेट में 3 स्क्रू लगे, 2 स्क्रू तो कवर के ऊपर होते हैं, एक स्क्रू मटेरियल बॉडी के अंदर होता है। इसको हल्का सा नीचे से धक्का लगाएंगे थोड़ा सा, ये वाला खुल गया, ये वाला भी ऐसे खुल जाएगा। ये रहा इसका पिकअप वाला पार्ट, जहाँ से पेपर पिकअप होता है। सबसे पहले ये पिकअप पैड है इसके, इसको खोलना है पीछे की तरफ से। अब यहाँ पे अपने 4 स्क्रू और लगे हुए हैं। ये वाला, इसके अंदर ये आलपिन घुसी हुई पहले से यहाँ पे, इसलिए खड़ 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 की आवाज़ आ रही है। तो इसको पूरा खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी हमें, बिना पूरा खोले ही काम हो जाएगा। ये निकल चुका है पीस के अंदर से, इसको दोबारा से फिक्स कर देंगे। फिक्स करने में कोई बड़ा मेजर इशू नहीं आता, ध्यान से लगाना है इसको। ऐसे पुश करेंगे ये लॉक हो जाएगा। एक बार फिर दोबारा इसको लगाते हैं, ये दोनों लॉक को लगाते हैं वापस। बहुत सी बार क्या प्रॉब्लम सामने आती है, कभी कभी प्रॉब्लम सामने नहीं आती, उस केस में वापस अपने को इसको पिकअप वाले पार्ट को पूरा ओपन करना होता है। एक बार इसको चालू करके देखेंगे कि वापस गड़गड़ की आवाज़ तो नहीं आ रही। इसको ऐसा रखा, डोनर कार्ट्रिज लगाई, पावर केबल को प्लगिंग किया, उसको अभी भी इसमें आवाज़ आ रही है, इसका मतलब इसके अंदर और भी कोई इशू है। एक तो अपने को यूपिन मिल चुकी है इसके अंदर जो फंसी हुई थी, जिसकी वजह से ये वो एक पार्टी हो सकती है कि उसकी वजह से नॉइज़ आ रही हो। अब इसके सारे स्क्रू खोलेंगे दोबारा अपन, ठीक है। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, 4 स्क्रू यहाँ लगे होते हैं। पहला स्क्रू खोला, फिर दूसरा स्क्रू खोला, तीसरा स्क्रू और ये चौथा स्क्रू। 4 स्क्रू खोल दिए। डिप में ज़्यादा स्पेस का मैग्नेट काम नहीं कर रहा है, इसको निकाल दिया। इसको उल्टा करेंगे, यहाँ पे स्क्रू लगे थे 1 2 3 4 4 स्क्रू यहाँ पे भी होते हैं। फिर 4 स्क्रू भी खोलने हैं। पहला, दूसरा, तीसरा, कुल मिला के अपन 8 स्क्रू खोलने हैं इसकी पिकअप असेंबली को खोलने के लिए। 4 तो नीचे की तरफ थे और 4 इसके बैक साइड पे थे, तो कुल मिला के अपने पास इसके 8 स्क्रू हो चुके हैं। खोला, इसको हल्का सा ऊपर करके
यहाँ से पुश करना है ताकि इसका लॉक खुल जाएगा और उसको निकाल लेना बाहर। तो ज़्यादा ही मिट्टी हो रही है इसके अंदर। ये देखो इसके अंदर एक और पिन फंसी हुई है, ये वाली पिन। यह भी एक रीज़न हो सकता है। अब इसको बिना पिकअप असेंबली को ऑन करके देखेंगे कि अभी भी आवाज़ गड़ के आ रही है नहीं आ रही है। अगर आ रही है तो कुछ और इशू है। ये देखो इसको ऑन करते ही वो नॉइज़ ख़त्म हो चुकी है। इसका मतलब ये दो पिनें फंसी हुई थी, जिससे इसकी ये इशू आ रहा था इसके अंदर। फिर दोबारा से इसको साफ़ करेंगे, फिटिंग करने के बाद उसको प्रॉपर पैक करेंगे। इसमें ध्यान रखना है कि इसके अंदर ये जो दो प्लास्टिक के गियर लगे होते हैं ये इस प्लेट के नीचे की तरफ जाते हैं। यहाँ पर इसके ऊपर रहेगा तो काम नहीं करेगा। इसके नीचे की तरफ लगाइए इसको, ऊपर ने बॉटम में चले गए और ये वाला यहाँ पर ये लग गया। वापिस 4 स्क्रू लगाने नीचे की तरफ अपने को। पहला, दूसरा, तीसरा। अभी ब्लोवर नहीं लगाऊंगा क्योंकि ब्लोवर को लगाने के लिए इसको मेरे को अपनी शॉप से बाहर लेके जाना पड़ेगा और चलते हुए वीडियो में इसको बाहर लेके जा नहीं सकता मैं, इसलिए ब्लोवर में इसको बाद में लगा दूंगा कस्टमर को देने से पहले। ये 4 स्क्रू लग गए, ठीक है। अपन दोबारा से सेटिंग के लिए हर स्टेप एक बार चेक करना अपने को कि दोबारा से वैसे नॉइज़ तो नहीं आ रही है। अब कोई नॉइज़ नहीं आ रही मतलब इसका प्रॉब्लम सोल्व हो चुका है। अब अपने बच्चे 4 स्क्रू और जो 1 2 3 4 चारों जगह लगने हैं। पहला स्क्रू लगाया। सबके काम करने का तरीका अपना अलग होता है। सो गाइज प्लीज़ फॉलो एंड सब्सक्राइब माय दी चैनल ताकि मैं आपके लिए बढ़िया बढ़िया इंटरेस्टिंग वीडियो ला सकूँ। हालांकि मेरे को इसके मोबाइल पे बोलने की आदत बहुत कम है, फिर भी कोशिश कर रहा हूँ कि अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊँ इसको मैं। ये 4 स्क्रू लगा दिए। ये अपने इसका पिकअप रोलर रहा, पिकअप रोलर को भी लगा दिया। और इसके 2 मोटे स्क्रू हैं, इनको सेल्फ थ्रेड स्क्रू बोलते हैं, जो प्लास्टिक बॉडी के अंदर भी इजीली टाइट होते हैं। ये जो स्क्रू लगा है इनको मेटल स्क्रू कहते हैं, तो इनको कहते हैं सेल्फ थ्रेड स्क्रू। थोड़े मोटे होते हैं पर प्लास्टिक बॉडी के अंदर इजीली लग जाते हैं। ये कस्टमर का प्रॉब्लम सोल्व हो चुका है। कभी कभी ऐसे इशू आता है तो आप घर पे भी इसको रिजोल्व कर सकते हो इजीली, कोई बड़ा मैटर नहीं है। ये लगाया, इसको पैक कर दिया यहाँ पर, इसको भी ऐसे पैक कर दिया। ये इसका मेटल स्क्रू है बॉडी के लिए, जो इसको अर्थिंग बॉडी को ग्राउंड करने का भी काम करता है। अब फिटिंग करने के लिए सबसे पहले ये वाली प्लेट फिट होगी। सेकंड जो स्टेप है वो यहाँ वाला जो फ्रंट कवर है इसको पैक करेंगे। इसका फ्रंट कवर पैक कर दिया, ये इसका फ्रंट कवर लग गया। फिर इसके आसपास की जो बॉक्स है वो पैक होंगे। एक्चुअली प्रिंटर काफ़ी पुराना है, इसकी वजह से इसके बॉडी पार्ट भी टूट चुके हैं सारे लमसम। ये लग चुका है। ये वाला बॉडी पार्ट लग गया, ये वाला भी बॉडी पार्ट लगा दिया। अब पीछे की तरफ इसके 2 स्क्रू होते हैं, इन दोनों स्क्रू को भी टाइट करना है। कार्ट्रिज लगानी है और फिर दोबारा एक बार चेक करना है। अब बिल्कुल सैंड आ चल रही, कोई दिक्कत नहीं है, प्रिंटर की प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। थोड़ा बहुत कपड़ा भी लगा लेना चाहिए इसके ऊपर, कस्टमर इसका ध्यान नहीं रखते हैं। और तो कितना टोनर पाउडर बिखरा हुआ है, यह रिफिलिंग करने वाली ही गलती है, जो इसको प्रॉपर तरीके से रिफिल नहीं करता है। तो अपने को एक तो ये वाला पार्ट मिला था उसके अंदर से, जो बिल्कुल अंदर फंसा हुआ था,
और एक स्प्रिंग और मिली थी, दोनों मिला के प्रिंटर को ख़राब कर रखे थे। ओके, थैंक यू गाइस, प्लीज़ फॉलो एंड सब्सक्राइब।